हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब बहुत अच्छे और मस्त होंगे। आज की वीडियो है हमारी, जो मैंने ये लिप बाम बनाया है। लिप बाम बेसिकली बहुत सारी वेराइटीज़ में आता है मार्केट में। आप अच्छे से अच्छा लिप बाम चूज करेंगे जिसमें सनस्क्रीन भी हो एंड बहुत अच्छे इफेक्टिव रिजल्ट्स भी हों उसके, तो वो 500 से कम तो आपको बिल्कुल नहीं मिलने वाला है। 500 से उसकी स्टार्टिंग होती है। पर ये जो लिप बाम हम बनाने वाले हैं, इसका नाम मैंने रखा है चॉकलेट लिप बाम एंड इसमें मैंने चॉकलेट डाला भी है, तो ये वीडियो बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। इसमें आपके मैक्स टू मैक्स 50-60 रुपीज़ खर्च होने वाले हैं। तो 50-60 रुपीज़ में आप 500 रुपीज़ तक का इफेक्टिव रिजल्ट देख सकते हैं। सनस्क्रीन बेसिकली सबसे अच्छा जो लिप बाम होता है वो देसी घी माना जाता है, लेकिन उसमें सनस्क्रीन प्रॉपर्टीज़ नहीं होती हैं। विंटर्स हैं, हमारी स्किन ड्राई होती है, लेकिन हमारे लिप्स भी साथ साथ ड्राई होते हैं, फट जाते हैं। हम सन एक्सप्लोर ज़्यादा करते हैं क्योंकि ठंड की वजह से, जिससे कि हमारे लिप्स ब्लैक भी हो जाते हैं। अगर आप ये यूज़ करते हो डेफिनेटली बहुत अच्छी स्मेल आएगी आपको इसमें। चॉकलेट की बहुत अच्छी फ्रेग्रेंस है। साथ ही साथ आपको आपके लिप्स को ड्राई नहीं करेगा, ये हाइड्रेट रखेगा एंड सनस्क्रीन प्रोटेक्शन भी देगा। तो इसकी सारी प्रॉपर्टीज़ मैंने आपको बता दिया। अब ये बनाना कैसे है, इसके लिए चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, आज की हमारी रेमेडी चॉकलेट लिप बाम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और इफ़ेक्टिव होने वाली है। तो इसे कैसे बनाना है, उसके लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ क्लीन बाउल। आधा चम्मच मैंने यहाँ पे वेस्लीन लिया है। सर्दियों में वेस्लीन बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है हमारे लिप्स के लिए भी, ताकि वो हाइड्रेट रहे। सेकेंड यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ वर्जिन कोकोनट ऑयल। आधे से थोड़ा ज़्यादा आप ले सकते हैं एज़ पर योर कन्वीनियंसी। इससे हमारा लिप्स स्मूथ रहते हैं। और लास्ट में यहाँ पे चॉकलेट फ्लेवर डालने के लिए मैं न्यूटेला का चॉकलेट सिरप यूज़ कर रही हूँ। ये मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ क्योंकि इसमें कोकोआ है। जब भी कोकोआ की बात आती है तो वो चीज़ अपने आप में एक्सपेंसिव बन जाती है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा फ्लेवर के लिए चॉकलेट सिरप ले रही हूँ। आप चाहें तो जो नॉर्मल चॉकलेट्स होते हैं, डेयरी मिल्क या जो भी आप प्रेफर करते हैं, उसके कुछ क्यूब्स डाल के इसे डबल बॉयलर मेथड से बॉईल कर सकते हैं, ताकि ये जो है मेल्ट हो जाए इजीली। यहाँ पे मैं इसको ऑलरेडी मेल्टेड सिरप यूज़ कर रही हूँ चॉकलेट का, तो मुझे इतना ज़्यादा नीड नहीं है। मैं इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसकी जो मुझे कंसिस्टेंसी चाहिए वो मिल जाएगी। आप ये लिप बाम यूज़ करोगे, टेस्टी भी है, साथ ही साथ बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको देगा, बिकॉज़ इसमें ऑलरेडी मैंने कोकोनट ऑयल का यूज़ किया है। कोकोआ जो है हमको वाइटनिंग इफ़ेक्ट देता है। लेटेस्टली मैंने एक वीडियो शूट की थी बॉडी बटर, जिसमें मैंने कोकोआ बटर का ही यूज़ किया था। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं एक कंटेनर में स्टोर कर लूँगी और इसे 3 से 4 घंटे के लिए आप चाहें तो फ्रिज में भी रख सकते हैं या फिर रेफ्रिजरेटर में भी रख सकते हैं। तो आप इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो आपको प्रॉपर मिल जाएगी। आप इसे ज़रूर यूज़ कीजिएगा। SPF का भी ये काम करेगा। जब हम बाहर जाते हैं तो आपके लिप्स जो है ब्लैक नहीं होने देगा। तो इसको अब लास्ट में कैसा दिखता है ये मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिया है। ज़रूर यूज़ कीजिएगा, मुझे बताइएगा।